जैसा कि हम सबको पता है कि ट्रेन में कॉमन वॉशरूम होता है जिसे लेडीज और जेंट्स दोनों यूज करते हैं। एक ऐसा ही वाक़या हुआ। एक लेडीज जब वॉशरूम में जाती है तो उसमें पहले से ही एक शख्स बैठा होता है और वो दौड़ के बाहर आती है और उसे बहुत ही शर्मिंदगी महसूस होती है। और उस शख्स ने अंदर से कुंडी नहीं लगाई थी, हो सकता है कुंडी खराब हो। मैं रेलवे से निवेदन करता हूँ कि वो ट्रेन में लेडीज़ और जेंट्स के सेपरेट वॉशरूम बनाएं, जिससे आने वाले समय में हमारी फैमिली ऐसी दिक्कतों का सामना बिल्कुल ना करे। निवेदन है।